ਛਾਤੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੌਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੰਗੀ ਏ ਹੁਣ ਦੀਆਂ ਨਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤਰ ਕੇ ਆਪਣੀ ਚਮੜੀ ਰੰਗੀ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਛਾਤੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੌਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੰਗੀ ਏ ਹੁਣ ਦੀਆਂ ਨਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤਰ ਕੇ ਗੋਰੀ ਚਮੜੀ ਰੰਗੀ ਨਵੀਂ ਕੌਮ ਨੂੰ ਰੰਗਣ ਚਾੜੀ ਨਵੀਂ ਕੌਮ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਜੋ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿਸੇ ਲਈ ਮਰਦਾ ਏ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਕਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜੀਵਨ ਅਰਪਣ ਕਰਦਾ ਏ ਨੂਰਪੁਰੀ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਪੀਪਾ ਨੂਰਪੁਰੀ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਪੀਪਾ ਝੂਠੀਆਂ ਹੋਰ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੀ ਉਹ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮਾਲੇ ਕਰਾਮਾਤ ਕਾਇਮ ਕਰੀਮ ਰਜ਼ਾ ਬਖਸ਼ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਸੱਜ ਬੈਠੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਸਾਂਝ ਫਤਿਹ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਜੋੜੀਏ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਨ ਕਰਕੇ ਫਤਿਹ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੇ ਫਤਿਹ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੇ ਫਤਿਹ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸੁਤੰਤਰ ਹੋ ਗਏ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਭੈ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਸਿਆਣੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੂਰ ਅੰਦੇਸੀ ਜ਼ਰਖੇਜ਼ ਦਿਮਾਗ ਸੰਗਤ ਰੂਪ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹਨ ਨਸ਼ੀਨ ਕਰ ਲੈਣੀ ਪੱਕੀ ਕਰਕੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈਣੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਰ ਜਾਂ ਭੈ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਹਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਅੰਦਰ ਦੇ ਭੈ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਿਮਰਨ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਫਤਿਹ ਦਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਓ ਕਿਰਤਾਰਥ ਕਰੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਜ ਕਥਾ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰਨਤਾ ਦੀ ਸਿਖਰ ਨੂੰ ਛੋਇਆ ਪੂਰੇ ਨੇ ਅਧੂਰਾ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਪੂਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਅਸਮਰੱਥ ਬੰਦਾ ਸਮਰੱਥ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬਿਆਨ ਕਰੇਗਾ ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਜੁੜਾਂਗੇ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆਤਮਕ ਬਲ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗਾ ਉਸ ਆਤਮਕ ਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਲ ਦਾਸਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੋ ਕੋਈ ਰਸਨਾ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ ਕੋਈ ਮਨ ਖਿੰਡਿਆ ਨਾ ਰਹੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਮਸਤਕ ਝੁਕਾ ਕੇ ਦੋ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਇਕਾਗਰ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ
सावधानता साहित अपने मन की सांझ फतेह के सिमरन नाल जोड़िए। अदब साहित आखो जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सतगुरां की अपार बख्शिश है आप जी ते। सतगुरां ने आप नूं संगत का वडभागा समा दिता है। संगत रूप होके जिंदगी दियां अमोलक घड़ियां गुरु चरणां नाल जोड़ के इन्हां नूं सक्यथ बना रहे हो, सफल कर रहे हो, धनता दे योग बना रहे हो। सतगुरां दे दरबार विचों लाभ ते लाह प्राप्त करन वास्ते आप जुड़ के बैठे हो। धन गुरु अर्जन देव जी सच्चे पातशाह दे पावन बचन ने सतगुरु कहिंदे ने तिहटड़े बाजार सौदा करन बन जा रहे आ। सच वखर जिनी लद्या से सचड़े पासार। सही मायने विच यह जीव जिहड़ा है यह इस सृष्टि के उत्ते एक व्यापार करन वास्ते आया। सतगुरु सच्चे पातशाह कहिंदे ने जिन्होंने सच का व्यापार किया है, सच की वस्तु नूं खरीदिया है, वह सच्चे पंसारी ने। बेनती करा विरले व्यापारी जो सच नूं विहाजन वंगा वेचण वाले वणजारे बड़े ने। विरले व्यापारी जो सच नूं विहाजन वंगा वेचण वाले वणजारे बड़े ने। मतलब लई मूंह दे मिठे ने सब, दिलों खोटे खट्टे ते खारे बड़े ने। दिंदा है उन्हूं जीते ते उहदी मेहर हो जाए। दिंदा है उन्हूं जीदे ते प्रभु दी मेहर हो जाए। मालक दे भरे भंडारे बड़े ने। मालक मसीतां दे बन बैठे मुल्लां ते ठग्गां लई ठाकर द्वारे बड़े ने। माली तू एवें चला ना गलेले, भौरां लई फुल्लां दे नजारे बड़े ने। तारे गिने जाण ना तारे गिने जांदे, बंदे गुरु नानक ने तारे बड़े ने। भावें उहदे नां ते कोई नानक नगर वस जाए पर अजे भाई लालो दे तारे बड़े ने। सोहणी शदैण एवें काली च डुब्बी, मैं देखे चनां दे किनारे बड़े ने। गीता बिन वीरो मैनू ग्या गीता बिन वीरो मैनू चैन ना आवे, मैं गीता दे ज्ञान विचारे बड़े ने। आस्तक ते नास्तक दा मुक जावे झगड़ा, एक बार रब दे दिदारे बड़े ने। तोड़ बंद बोतल जो फेफड़िया नू गाले, नाम दे नशे च तरारे बड़े ने। धर्मी जा बन के मैं दिन पिया टपाउना, सियासत दी दुनिया च लारे बड़े ने। मनसूर नू छड्डो भगत सिंह तो पुछो, फांसी ते आउंदे हलारे बड़े ने। विरले व्यापारी जो सच नू विहाजन ते वंगा वेचण वाले बड़े बड़े। सच का व्यापार करने वाले संसार विच बहुत विरले ने। सच का व्यापार करने वास्ते सच के दरबार विच आप जुड़ के बैठे हो। जिथों सानू सच की वस्तु प्राप्त होनी है, सच का सौदा असी खरीदना है। हुण मनुख कैमिस्ट की दुकान ते खड़ा है, दवाइया वाली दुकान ते खड़ा है, ते दवाइया वाली दुकान ते खड़ो के मंग रहा है कि मैनू एक कंबल चाहिए, मैनू एक शाल चाहिए, मैनू कोट पेंट का पीस चाहिए, कपड़ा चाहिए, नहीं मिलेगा। मनुख सब्जी वाली दुकान ते खड़ा है, सब्जी के स्टोर से जिथों सब्जी मिलती है, मंग की है, मैनू गाडर चाहिए ने, मैनू सरिया चाहिए, मैनू सीमेंट चाहिए, मैनू बजरी चाहिए है, नहीं मिलेगी। जेड़ी दुकान के उत्ते मनुख खड़ा है, जेड़ी चीज वस्तु उत्थे उपलब्ध है, वह तो उन्हें मिल जाएगी, वरना गलत मंग मंग रहा है, नहीं मिलेगी। सच का व्यापार करने वास्ते सतगुरु सच्चे पातशाह का सच्चा दरबार है। जिस दरबार में आप जुड़ के बैठे हो सतगुरां की आप जी ते बख्शिश है, क्योंकि हर कीरत साध संगत है सिर करमन के करमा। गुरु की हजूरी विच आके संगत रूप होके उस परमेश्वर की कीर्ति करनी, मालक दे गुण गाने, अपने वड वडेरिया नू चेते करना, उन्हां दे करनी नामे नू सी चुकाउणा, यह सानू प्राप्त होवे। सतगुरु कहिंदे ने मस्तक विच भाग बड़े वड्डे चाहीदे ने।
बड़े चंगे चाहिए ने। सतगुरां ने बख्शिश की है, ये सतगुरां की रहमत नाल, उन्हां दी कृपा नाल, उन्हां दी नदरे कर्म नाल यह सानू समा प्राप्त होया है। यतन करिए समा जिहड़ा है ये साडा किसे लेखे विच लग जावे, घड़ियां जिहड़ियां ने जीवन दियां यह गिणती विच आ जाण। मैं वधाई देना आप सारियां संगतां नूं जिन्हां ने रजेवियां भरी जिंदगी विचों समा कढ के बड़ा वड्डा उपराला कीता है। यह महान समागम अज आयोजित किया गया है प्रबंधकां वल्लों सिख संगतां दे सहयोग नाल। अज 31 अक्तूबर का दिन उस महान योधे की शहादत का दिन है, सरदार बेअंत सिंह जी। इस संबंध में मैं तुहाडे नाल कुछ विचार करनिया ने। डिठे सभे थाव नहीं तुद जिहा, बदोह पुरख बधाते तां तू सोहिया। उस अकाल पुरख दे उस पावन अस्थान दे उत्ते जिहड़ा अकाल पुरख दे हुक्म नाल सतगुरु सच्चे पातशाह ने तामीर किया और खुद नक्शा उन्होंने बना के दिता, शक्ति दे भगती दे मालक गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह जी जिन्होंने पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी की शहादत तो बाद धर्म ते सियासत नूं होश ते जोश नूं इकट्ठा कर दिता। मीरी ते पीरी एक प्लेटफार्म दे उत्ते सतगुरु सच्चे पातशाह ने लै आंदी। जो कुछ भी उस धरती दे उत्ते उस पावन अस्थान दे उत्ते कहर बरसिया, कहर दी बदली बरसी, सत्कारयोग सतसंगत जी, ये बड़ी दुखदाई दास्तां है। आपां सारिआं ने संताप अपने शरीर दे उत्ते हंडाया है, अखां नाल वेख्या है, कन्नां नाल सुणिआ है, ये सब कुछ आपां ने। समा आया अज नहीं, जदों तों वी कलगीधर पिता गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह पुत्रां दे दानी पंथ दे बानी ने यह खालसा पंथ सजिआ है, तदों तों समें दीआं सरकारां इहदे नाल टकराउंदीआं रहीआं ने। इहनूं खत्म करन दा यतन जारी रहा है। बड़े बड़े चखड़ भयंकर सिखी दे उत्ते झुले, हर हथ कंडा वरतिया गया भी किवें सिखी नूं खत्म करना है। पर समें समें सूरबीर बहादुर योधिआं ने बदला नहीं छड्डिआ, बदला चुकाउंदे रहे। जिहड़ा भी जुल्म होया उहदे इवजाने विच उन्होंने जिहड़े कसूरवार लोग सन उन्हां नूं दंड दिता, सजा दिती और बदला चुका दिता। चाहे कदे आ जिहड़े सूरबीर बहादुर योधे सन इन्हां दे सिरां दे मुल पाए गए, पूरी कौम नूं खत्म करन दा तहैया कीता, कदे एक मनुख मारिया गया भाई नबाहू सिंह दे हथों एमनाबाद पाकिस्तान की धरती विच, जदों खालसा रोड़ी साहब दे अस्थान ते एमनाबाद विच अपना जन्मदिन मना रहा सी। इको एक कौम है दुनिया दे उत्ते, गल याद रखियो, आ तुसी खालसा उस रूप विच बैठे हो। दुनिया दियां अज असी दुनिया दे वल नजर मारीए ते 300 कौमां ने, दुनिया दियां 300 कौमां 300 धर्म ने, गल तो इत्थे चली गई। अगर मेरे देश विचों धर्म लभणे होण ना ते आए दिन कोई नवा ही धर्म खड़ा हुंदा है, कोई पता नहीं लगता किन्ने क धर्म मेरे देश विच बन गए ने। पर प्रमाणित धर्म जिहड़े ने वह 300 ने। तुसी पुछो उन्हां नूं तुहाडी मां कहड़ी है, तुहाडा बाप कहड़ा है, तुहाडा जन्म कदों होया, तुहाडा बर्थ ऑफ पैलेस कहड़ा है, तुहाडी डेट ऑफ बर्थ की है, कोई तुहानूं कुछ नहीं दसेगा। जिहड़े मर्जी धर्म नूं पुछ लो तुसीं, किसे नूं कख नहीं पता। पर इको एक खालसा है जिहदे खंडे बाटे दा अमृत छकिआ है, जिहदे नाम नाल सिंघ लगदा है, जिहड़ा अमृत धारी है, जिहदे गात्रे ककार ने, गल जिहदे शरीर ते ककार ने, गात्रे कृपान है, तेड़ कशहर है, सिर ते दस्तार है। अगर उहदे ते सवाल करो तुसीं, पुछो उहनूं वी तेरा पिता किहड़ा है, उह पल देरी लाया जवाब दिंदा है, मेरा पिता गुरु गोबिंद सिंह साहिब सच्चे पातशाह है। उहनूं पुछे तेरी माता किहड़ी है, उह जवाब दिंदा है मेरी माता माता साहिब कौर है। क्योंकि जदों गुरसिख नूं अमृत छकाया जांदा है इस गल ते नूं जाणू कराया जांदा है, अज तो तेरा जन्म बदल गया, अज तो जन्म तेरा गुरु गोबिंद सिंह कलगीधर पिता दे घर विखे होया है, तू अज तो पिता तेरा गुरु गोबिंद सिंह है, माता साहिब कौर है,
तेरा जन्म आनंदपुर साहब की धरती का है और 1699 की विसाखी खालसे का जन्मदिन होया। पूछो इनू अपने पिता का पता है, पूजनीक माता का पता है, अपने जन्म स्थान का पता है, अपनी जन्म तरीक का पता है, अपनी इनू उम्र का पता है और जिथे इनू इन्ना कुछ ज्ञान है उथे इनू अपना जन्मदिन मनाउण दा सुभाग भी प्राप्त है। हर विसाखी वाले दिन खालसे का जन्मदिन मनाया जाता है। बदला चुकाउण तो नहीं रुकिया, इन्हें आख्या मैं खालसा कौम नू बिल्कुल खत्म कर देना है। इथों तक कि एक हिंदू ने पंथ साजिया सी, वो धन गुरु नानक देव जी सच्चे पातशाह नू हिंदू आखदा है। अज एक हिंदू ने पंथ साजिया सी ते लखपत राय जसपत अपने भरा का बदला लैण की खातर यह कहिंदा जे एक हिंदू के हथों पंथ मुका मुक जाएगा मैं मुका के दम लवांगा। और 20,000 के करीब इन्हें सिखां दे उत्ते जुल्म करदिया होया मौत की गोद में सवा दिते। सोमापति मसिया का दिन, एक दिन 12,000 सिखां का कतलेआम इन्हें किया, जिदे विच नामवर ग्रंथी उन्हां दा कतल किया गया, छोटे छोटे मासूम बच्चे कतल किए गए। पर इहदा बदला फिर सिंघां ने बाद विच लिया। सत्कारयोग सत संगत जी, ऐसी जगह दे उत्ते इहनूं बंद करके ते शरीर की जिन्नी मल मूत्र गंदगी की क्रिया सी इह सारी सिखे दे उत्ते करदे सन। और इतनी बुरी मौत मरिया मसे रंगण दा सी, जिक्र पढ़दे हां, हरिमंदर साहब मंजा डाह के सामने हुक्का रख के शराब का दौर चलाउंदा है उस धरती उत्ते जिथे बाबा बुढ़ा जी ब्रह्म ज्ञानी वर्गे अपने पावन शीस के उत्ते टोकरियां चक चक के उस स्थान की सेवा करते रहे। भाई बहलो वर्गे, भाई मंझ वर्गे, भाई सालो जी वर्गे तत्वेता त्रैकालदर्शी पुरश, भाई गुरदास जी वर्गे महान आलम फाजल जिन्होंने उस कार सेवा विच हिस्सा पाया, उस पावन स्थान के उत्ते अगर उन्हें बेअदबी की, उस धर्म स्थान नूं नेत्सो नबूद करन दा चारा ते तहैया कीता, बीकानेर तो चले हुए दो सिंह सूरबीर बहादुर योधे भाई महताब सिंह जी ते भाई सुखा सिंह जी जिन्हां ने उन्हूं मार के बदला चुकाया, इहदे नाल जिहड़े दो चार अंदर उत्थे बैठे सन उन्हां दा भी सोला पढ़ दिता, क्योंकि इस गल दर्शा दिती कि जिहड़ा जालम दा साथ दिंदा है उहदा भी ऐसा ही हशर होया करदा है, कदी उन्हूं माफ नहीं कीता जा सकदा। और ऐसियां बेअंत मसालां ने सत्कारयोग सत संगत जी, सिंह जिहड़े ने यह बदला चुकाउण तो कदे ग्रेज नहीं करदे, ते अज जिन्हां दे आपां करणी नामे नूं उन्हां दी महानता नूं शीश चुकाउण वास्ते आपां उन्हां दी याद विच जुड़ बैठे हाँ, उन्हां ने भी अज दे दिन भावें शहादत दा जाम पी लिया पर कौम दी डिग्गी हुई पग नूं उन्हां ने चक के सिर दे उत्ते रख दिता। और जिहड़ी गम विच चिंता विच ते फिकर विच कौम जी रही सी ते सोच रही सी पता नहीं हुण की बनेगा, वह सब कुछ सूरबीर बहादुर योधिया ने समझा दिता। भावें उडवायर का वक्त होवे, 21 साल बाद भावें बदला लैण का मौका मिले, ये सूरबीर बहादुर योधे बदला चुकाउण तो उकदे नहीं। भावें जनरल वैद्या वर्गा होवे, इधर सुखदेव सिंह सुखा हरजिंदर सिंह जिंदा वर्गे होण, जदों भी वक्त लगे होनी दा राह रोक के खड़े रहिंदे ने कि कदों वक्त आवे कदों बदला चुका दीए। इस संबंध में लिखिया हुई सब तो पहला चंद सत्रां तुहाडी खिदमत विच तुहाडी जथा इउं कहे।
ਦਸ ਖੰਡੇ ਦੀ ਸੁੱਤੀ ਗਾਰਤ ਜਾਗੀ ਹੋ ਪਿਆਲਾ ਲਾਂਦਾ ਬਦਲਾ ਉਸਨੇ ਦਾਸ ਰਹੰਦ ਦੀ ਵਾਦੀ ਪਿਆਲਾ ਲਾਂਦਾ ਬਦਲਾ ਉਸਨੇ ਦਾਸ ਰਹੰਦ ਦੀ ਵਾਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਲਾ ਦੇਣ ਆਉਂਦਾ ਅਣਖੀ ਸ਼ੇਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਲਾ ਦੇਣ ਆਉਂਦਾ ਅਣਖੀ ਸ਼ੇਰ ਪੰਜਾਬੀ ਆ
योधियां नूं सिख कौम दे जजारुआं नूं मर जिउड़िआं नूं जदों भी किसे ने भाजी कली निंदा पाउण तों गुरेज नहीं किया बल्कि 21 दे 41 पा के इन्हां ने दम लिया। बेनती करां मेरे देश के उत्ते 1947 विच मेरे देश नूं आजाद किया गया, गैरां दे हत्थों आजाद होया, पर जिहड़ी आजादी सी इक नाम मात्र सी, इह उदों वध गुलामी दीआं जंजीरां विच आ सिख कौम जिहड़ी सी इह जकड़ी गई। जदों कितें अपने हक्कां दी गल कीती इहनां नूं जराइम पेशा आख के दुरकारिया गया। खालसा जी असीं सोचदे हां अज जे बिजली की गल करिए पूरा भाखड़ा डायम जिहड़ा है यह सारा पंजाब की धरती विच है, पंजाब की जमीन विच है, पर इहदी जिहड़ी बिजली है सारी दिल्ली नूं सप्लाई हुंदी है। पंजाब के किसान नूं मिले चाहे ना मिले कोई गल नहीं, एक किसान गरीबी के दौर दे विच दी गुजर के चाहे खुदकशी करे चाहे भुखा मरे सेंटर सरकार नूं कोई इहदे नाल वास्ता नहीं। ते जिहड़ी साडी पंजाब दी सरकार है इहदी भाईवाली सेंटर नाल है, वो जिहड़े निकरां वाले ने। सत्कारयोग सत संगत जी मैं एक बेनती करदे हां, साडे जिहड़े लीडर ने ना चाहे वह सिख ने, इन्हां दा गुरु नाल कोई सरोकार नहीं। जदों इह कुर्सी दे उत्ते बहिंदे ने इन्हां नूं धर्म की सारी गल भुल जांदी है, इन्हां नूं नितनेम भुल जांदा है, इन्हां नूं गुरु बिल्कुल चेते नहीं रहिंदा। मैं एक बेनती करदे हां नावे पातशाह सारे जग दे वालिया, नावे पातशाह सारे जग दे वालिया, सिखी वाले बाग ताई सां ब्या के मालिया। नफरतां दी अग विच फुल सड़ी जांदे आ, बेड़ी दा की बनूगा मलाह लड़ी जांदे आ, बेड़ी दा की बनूगा मलाह लड़ी जांदे आ। कहिंदे बेड़ी पंथ दी नूं ऊर्दा तूफान है, बेड़ी नहीं तूफाना विच बेड़ी च तूफान है, बेड़ी नहीं तूफाना विच बेड़ी च तूफान है। अज फिर जहांगीर दिल्ली विच गद्दियां संभालिया, लोहा थले फिर च अज अगां चंदुआ ने बालिया। सिख पंथ ताई अज सिख पंथ विच अज सेवादार थोड़े आ, इहदे विच सेवादार घट ने, ते जिहड़े जथेदार ने ना जथेदारियां लैण वाले लीडर वह बहुत ज्यादे ने, बड़े ज्यादे ने। गड़वियां दे वांग ते आपो विच खेंदे आ, इन्हां दियां गड़वियां गवांढी चुक लैंदे आ, आपस विच खह रहे ने, कौम नाल कोई वास्ता नहीं, अपने नाल सरोकार है। सत्कारयोग सत संगत जिस जिस कौम का अकाल तख्त ढह जावे, गुरु की नरादरी होवे, सतगुरु गुरु ग्रंथ साहब जी दे विच गोलियां वजन पर फिर भी जाग ना आवे, आ इत्थों तक आ जिस पार्टी नाल इन्हां दी सांझ है ना, RSS जिसनूं असीं आखदे आ राष्ट्रीय सेवक संघ, इन्हां ने बड़े बड़े धर्मां दे मेरे देश दे विचों बिस्तरे गोल कीते ने। कदे मेरा पूरा देश जिहड़ा है इहदे विच बड़ा बोधियां दा बोलबाला सी, हांगकांग पूरा बोधी सी, चाइना पूरा बोधी सी, थाईलैंड पूरा बोधी सी, मलेशिया पूरा बोधी सी, ये सारे जेड़े सन देश बोधी सन, जापान बोधी सी, पर अज बोधियां दे किते नामो निशान नहीं। उन्हां दियां चंद मूर्तियां तो सवा कुछ नहीं लभदा। इन्हां बड़े बड़े धर्मां दे बिस्तरे गोल कर कीते ने, ते सिख धर्म दा बिस्तरा गोल करन दा भी इन्हां एक प्रोग्राम बना लिया सी, शायद तुहाडे जहन विच होवे, स्याणे बंदे इस गल नूं समझदे ने। अज तों 6 साल पहलां दी गल है, इन्हां ने एक प्रोग्राम अलिखिया कि जिस दिन गुरु गोबिंद सिंह जी का अवतार पुरब है ना, उस दिन मंदिरां दे विच गुरु ग्रंथ साहिब जी का प्रकाश करके ते अखंड पाठ करवाया जावे। अखंड पाठ करवा के भोग पा के गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह नूं हिंदू अवतारां दी लड़ी विच पड़ो दिता जावे। प्रोग्राम अलीक लिया, पूरी तैयारी हो गई, पर ऐन मौके दे उत्ते जिन्हां दे अंदर कौम दा दर्द सी
धर्म का मादा सी, सतगुरां का प्रेम सी, उन्होंने आवाज बुलंद कर दी। उन्होंने आख्या ऐसी गल असी नहीं होण देवांगे। मंदिरां दे विच बिल्कुल गुरु ग्रंथ साहिब का प्रकाश नहीं होगा, अखंड पाठ नहीं होगा, कोई अरदास नहीं होगी। जदों मौके ते आवाज उठाई मजबूरन रोकना पिया, उन्होंने रोकना पिया। जे ऐसी गल समय समय सिर जेड़े कौम दे आगू ने वो इस गल नूं सोच लैन, ऐसी कदे भी घटना ना वापरे। मौके ते आके रुकिया, रुक गए। चलो मैं बेनती करदा है, इन्होंने बड़े बड़े लोगों के बिस्तरे, कौमां के बिस्तरे गोल किए ने, ते सिख कौम नूं भी ये नेस तो नबूत करना चाहते ने। मोर्चा लग गया, धर्म युद्ध मोर्चा। अगर बाबा बंदा सिंह बहादुर तो बाद कोई मर्द, कोई गुरु गोबिंद सिंह कलगीधर पिता के नक्शे कदमों से चलण वाला सिख कौम का दिल में दर्द लैके आया, वह संत जरनैल सिंह जी खालसा पिंडरां वाले महापुरुष सन। जिहड़ी साडी टकसाल है, टकसाल साडी मां है। असीं जदों देखदे हां उन्हां कुरबानियां वल, उन्हां शहादतां वल, बाबा दीप सिंह वर्गे वह सिर लथ योधे जिन्हां ने हरिमंदर साहब की खातर आपां कुरबान कर दिता, जिथों सानू पूरी सेध मिलती है गुरबाणी की, इतिहास की, जिसते कोई मनुख किंतू परंती नहीं कर सकता, पूरी जानकारी, क्योंकि कलगीधर पिता तो यह सीना बसीना चली आ रही है। सत्कारयोग सतसंगत जी, धर्म युद्ध मोर्चा लग्या। लग्या क्यों? गुरसिख जिहड़ा है वह अपने गुरु की नरादरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। नौजवान पुत्र खड़ा है, लागे बाप खड़ा है, उहदे बाप की कोई तहीन करे, कोई पग उछाले, कोई नरादरी करे, तो फिर जे पुत्र बर्दाश्त कर लवे, वह पुत्र कहाउण दा हकदार नहीं। लानत है ऐसे पुत्र दे जिहड़ा पिता की पग लथदी वेख के चुप करके खड़ा है, खामोश खड़ा है। 1978 का कांड वापरिया अमृतसर की धरती विच, ते समय की सरकार ने वह जिहड़े दोषी सन उन्होंने आप सहायता दे के शंभू बार्डर पार करवाया। करनाल की अदालत ने उन्हां दोषियों नूं बरी किया, ते बरी कराने वाले कौन सन? जिहड़े समय के आगू सन, उन्होंने बरी करवाया उन्होंने, पर बदला चुका दिता दो सूरबीर बहादुर योधिया ने। भाई साहब भाई रणजीत सिंह जी रह चुके अकाल तख्त के जथेदार, भाई साहब भाई काबल सिंह जी जिन्होंने उस कारा करने वाले नूं महल्लां विच उहदे घर विच ते उहदे बॉडीगार्ड प्रतापे नूं मार के बदला लै लिया, बदला चुका दिता। गल वधी गई, गल इत्थों तक वध गई, इस धर्म युद्ध मोर्चे विच धर्म युद्ध मोर्चे के डिकटेटर संत हरचंद सिंह जी लौंगोवाल, हर मनुख के अंदर जिहड़ी ताकत है ना कुछ ही नहीं होया करदी, शेर दा ते गिदड़ दा बड़ा फर्क है उहदी ताकत दा। गिदड़ अपनी जगह पर शेर की ताकत का अंदाजा लाना बड़ा औखा है। अज जिस बहादुर की मैं तुहाडे नाल गल करनी है ना, नाल जिसनों असी सरदार केर सिंह आखते हैं, आ सारे प्लैन का मास्टर है ये, जिहड़ा उन्हें लिखिया ते बनाया ते जिहड़ी उन्हें भावना उन्हां योधियां दे अंदर भरी है। अगे चल के सारी गल करांगा। केर दा अर्थ है एक शेर है, एक बबर शेर है ते एक केर है। सियाणे कहिंदे ने शेर विच इक्की झोटियां दा बल हुंदा है, जिहड़ा बबर शेर है उहदे विच इक्की शेरां दा बल हुंदा है, ते जिहड़ा केर है उहदे विच इक्की बबर शेरां दा बल हुंदा है। ऐसा महान योद्धा है। सो मैं बेनती करा समय की जिहड़ी सरकार सी इस गल का, यह धर्म युद्ध मोर्चे के संबंध में गल नूं बर्दाश्त नहीं कर सके। रोज़ रिपोर्टां पहुंचदियां ने, रिपोर्टां किवें पहुंचदियां ने? शाम का वक्त है, मेरे देश की राणी इंदिरा गांधी अपने दफ्तर के काम काज तो वेली होके नाल इहदे नत्थू राम दे सिर ते छतरी ताणी आ रहे हैं, नाल इहदा सकत्तर धवन जिहड़ा है यह अपने महल्लां विच दाखल होई है, अपने सोफे के उत्ते बैठी है, सोफे के उत्ते बैठन की देर सी, नाल ही धवन अपन फाइलां रख के बैठ गया लागे। इहदियां दासियां आईयां, एक विच एक गिलास विच पानी है, एक विच कप विच कॉफी है, एक ट्रे विच ड्राई फ्रूट ने, इन्हें बैठ के खाने शुरू कर दते। कुछ देर बतीत होए ने, धवन नूं पुछिया इन्हें अज की मीटिंग का टाइम नज़ुकत है ना, उन्हें आख्या ठीक 8 बजे अज की मीटिंग हो गई, जिस दे विच पंजाब दे हालात ते विचार की जाएगी। यह अपने सोफे तो उठी तंदर जाके अपने बैडरूम विच अपने बैड दे पै गए। इहदी दासी ने इहदे पैरां तो सैंडल लाए, एक करवटा ला रही है पर इहनूं नींद नहीं आ रही। इन्नी देर में एक तिकड़ी, एक
ਇਹਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਰਾਜੀਵ, ਇੱਕ ਇਹਦਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਰਾਜੀਵ ਦਾ, ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਰਕਾਰੀ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਰਿਪੋਰਟਰ ਹੈ ਕੁਲਜੀਤ ਵੈਨਰ। ਇਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਨਮਸਤੇ ਆਖੀ ਮੈਡਮ ਨੂੰ, ਉੱਠ ਕੇ ਬੈਠ ਗਈ, ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਬੈਠੋ, ਸੋਫੇ ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਇਹ ਵੀ ਉੱਠ ਕੇ ਬੈਠੀ, ਇਹਨੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਇਕੱਠੇ ਸਵਾਲ ਕੁਲਜੀਤ ਵੈਨਰ ਤੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੈਨਰ ਭਾਈ ਤੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਨੇ, ਸੰਤ ਹਰਚੰਦ ਸਿੰਘ ਬਾਰੇ, ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਬਾਰੇ ਇਹਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਾਣਨੀ ਚਾਹੀ, ਸੋਨ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਵੈਨਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਮਾੜੇ ਨੇ, ਸੋਨ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲੀ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਡਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ। ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬਣ ਕੇ ਜੀਣਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਰਸਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ, ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਸਤਾ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬਣੋ, ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਾ ਆਹ ਗੱਲ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਜਕਾਰਾ ਛੱਡਦਾ ਹੈ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਸਾਰੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਹਿ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਧਰਮ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾ, ਸਮਾਂ ਕਰੇਗਾ ਮੰਗ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੀ, ਚਾਰੋ ਜਾਰੀ ਅੱਜ ਸਮਾਂ ਕੁਰਲਾ। ਸਾਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਰਨੈਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸੇਵਾ ਮੁਕਤ ਹੋਏ ਫੌਜ ਦੇ ਉੱਤੋਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਸੇਵਕ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਉਹ ਮੋਰਚੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋਨ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਿਖਲਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਦੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਹਿਮੇ ਹੋਏ ਵਾਰ ਵਾਰ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਓ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਦੇ ਮਤੇ ਤੋਂ ਉਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸੰਤ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਸਮੇਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਸਮੇਂ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਸਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ ਲੈ ਦੇ ਕੇ ਮੁਕਾ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਪਰ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਅੜ ਗਏ ਕਿ ਮੋਰਚਾ ਲਾਇਆ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਹੱਕੀ ਮੰਗਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਹੱਕੀ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮੋਰਚਾ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੈਨਰ ਭਾਈ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜਰਨਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੱਧ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਕੇ ਕਿਸੇ ਢੰਗ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲਈਏ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਦਾ ਚਿੱਤ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਜਰਨਲ ਸਵੇਗ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਹੂਲ ਕੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ, ਮੁਕਤੀ ਬਾਹਿਨੀ ਫੌਜ ਬਣਾਈ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਕੀਮ ਉਹਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ। ਬੜਾ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੋਈਆਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ, ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਆਖਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਉਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਪੱਤਰਕਾਰ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਵਾਬ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨਿਰਉਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਵੈਨਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸੀ।
मैं संतां दे सामने कोई जवाब अज तक नहीं दे सकिया। मैं तो बिल्कुल उन्हां कोल डर गया। आ गल्लां चल रही सन, इन्हें आख्या जी मैं एक ऐसा वाकियात उन्हां दे कोल अपनियां अखां नाल वेख्या है कि वह बैठे सन, सूरबीर बहादुर योधे बैठे सन, दरबार उन्हां दा लगा होया सी। एक बच्ची रोंदी हुई संतां दे कोल पहुंच गई, उहदी अखां विच हंझू सन। संतां दे चरणां ते मत्था टेकिया उहने, उहने आख्या बेटा की गल है? उन्हें आख्या जी मेरा सारा परिवार मैनू टिकण नहीं दिंदा, मेरे बाप कोलों पैसों की मंग करते हैं। संतां ने पूछा तू हिंदू लड़की? उन्हें आख्या जी हाँ। उन्हें आख्या पता टिकाणा तेरे सहुरे परिवार का? उन्हें जो पता टिकाणा दिता, संतां ने दो सूरबीर बहादुर योधे मेरे सामने उठा लिया। ये बैनर कह रहा है उठाड़ के उन्हें आख्या जाओ इन्हें बुला के लैके आओ। घंटे के बाद वह सूरबीर बहादुर योधे उन्होंने परिवार को ले आए, सहुरे परिवार को। बड़े डरे तो सहमे हुए सन जदों आए सामने। संतां ने पूछा भी ये तुहाडी नौ है? उन्हें आख्या जी हाँ। कहन लगे तुसीं इहदे बाप कोलों पैसों की मंग करदे हो? संत बाबा जरनैल सिंह जी ने नोटां की भरी हुई ट्रे उन्होंने अगे कर दी। नाल ही उन्होंने आख्या कि मैं इस बच्ची का बाप हाँ, तो मेरे को जिने तुहानूं आ पैसे चाहिए ने इस ट्रे दे विचों चक लो। कहन लगे उन्होंने महापुरशां दे चरणां ते सिर रख दिता, बेनतियां करन लगे सानू माफ कर दिओ, साढ़े कोलो गलती हो गई है, अगां वास्ते असी ऐसी गलती नहीं करांगे। उन्हें आख्या ठीक है, मैं तुहानूं एक बारी माफ कर दिंदा, ये मेरी अज तो बची है। अगर अगे तो कोई ऐसी शिकायत मैनू आई तो फिर मैं जो कुछ तुहाडे नाल करांगा तुसीं समझ गए होवोगे। इन्हें आख्या जी कदाचित ऐसी शिकायत नहीं आएगी। कहन लगे उन्होंने भरी हुई ट्रे मेरे सामने खट्टा परना विछा के उहदे विच पूरी दी पूरी ट्रे जिहड़ी पैसों की सी उह पलट दित्ती, ते पलट के जिनी भी संगत बैठी सी उन्हां सारिआं नूं आख्या मैं एक गरीब सिख हाँ, मेरे कोल दौलत नहीं, ते आ जिहड़ी माया है ये मैं अज अपनी बच्ची नूं देण लगा है तां कि इहनां लोकां दी भुख निकल जावे, इहदे विच तुसीं भी थोड़ा बहुता हिस्सा पाओ। वैनर कह रहा सी मैं अपनी अखां नाल वेख्या है कि हर मनुख उठ उठ के जिन्ना भी यथा शक्त माया सी उहदे विच पा के उन्हें अपनी बच्ची नूं तोरिया। आख्या बेटा जा, कदे भी कोई लोड़ पवे मैनू याद करी। वह कहन लगा जदों ऐसे लोग उन्होंने दरबार में जाते हैं जिन्होंने न्यायपालिका सालां बद्दी कोई फैसला नहीं दिंदी, वह पलां विच फैसला कर देंगे ने, हिंदू लोग किवें ना उन्हां नाल जुड़नगे, किवें असीं उन्हां नूं तोड़ सकते हैं? असीं अतवादी लिखते हैं पर वह बिल्कुल अतवादी नहीं। आ हले गल्लां हो रही सन, इन्नी देर में धवन ने एक रिपोर्ट दे दिती। उन्हें आख्या जी जलंधर विच जगबाणी दे ते पंजाब केसरी दे संपादक का कतल हो गया, रमेश चंद्र का। आ गल जदों इंदिरा ने सुनी एकदम सहम गई। इन्हें आख्या धवन जल्दी कर, जिहड़ी मीटिंग सदी हुई है ना 8 बजे की सारी कैंसल कर दिओ, कोई नहीं आवेगा। इन्नी देर में राजीव भी इहदा दोस्त ते वैनर भी उठ के चला गया। जदों चले गए वैनर हुण अपनी कार विच बैठा तुरिया जा रहा सी, ते रमेश चंद्र दे कतल बारे सोचता जा रहा सी, ते मन विच सोच रहा सी कदे लाला जगत नारायण ने बड़ा रौला पाया सी, बड़ा चीकदा सी गुरबचनी की मौत दे उत्ते, वो बहुता ज़्यादा चीकदा सी। सिंघां ने सोचिया बई वो नरकां विच बैठा बड़ा औखा है, ये इत्थे बड़ा बैठा औखा है, धरती दे उत्ते इन्हां नूं कट्ठिया कर दिओ। उन्होंने कट्ठिया कर दिता। सोच रहा सी, मैं एक कहानी सुनी सी, कहावत सुनी सी कि जिहड़ा जिमीदार करदा है जट, अगर उहदा गड्ढा चीकदा होवे ना तो फिर गड्ढे नूं चोपड़दा जरूर है, उहनूं ग्रीस दिंदा है वी इह चीकणों हट जावे। इह रमेश चंद्र भी बहुता चीकदा सी, चोपड़ दिता सिंघां ने, कोई गल नहीं की होया। इहने अपने आप ते सवाल किया, कहण लगा वैनरा बच जा, तूं भी बड़ा कुछ लिखदा है पंजाब के हालातों के खिलाफ, ते आखिरकार संत जरनैल सिंह भिंडरां वाला एक जट ही है ना, कितने तेनू भी ना चोपड़ देवे, कितने बच जाते बच हों। यह बड़ा सहमिया होया करे गया, जाके हनुमान की मूर्ति के अगे लगा तरले लैन। जदों तरले लै रहा सी इहदा मुड़के मुड़की होया शरीर, मत्थे ते लगा इहदा तिलक जिहड़ा सी उह चो के दाढ़ी तो थले नूं आउण लगा, लक नाल बद्धी हुई धोती थले नूं तिलक रही सी, तरले लै रहा सी हे हनुमान बचा मैनूं इहनूं सिखां दे कोलों, मैं अज तो बाद कदे भी इहनां दे खिलाफ नहीं लिखांगा, ते जिन्ना चिर संत भिंडरां वाले पंजाब विच ने मैं पंजाब की धरती के कदम नहीं रखांगा। हालात विगड़ गए,
ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਹਾਲਾਤ ਵਿਗੜੇ ਪਲ ਪਲ ਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਡਿਕਟੇਟਰ ਸਨ ਧਰਮ ਯੁੱਧ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਇਹ ਅਕਾਲੂ ਆਗੂ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਇਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਲਿਖ ਰਹੇ ਸਨ ਸਾਡੇ ਹੱਥੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹਨੇ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰ ਫੜਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ ਫੌਜ ਭੇਜੋ ਇਹ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੇ ਵਸ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਿਪਾਹੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹ ਰਾਹ ਛੱਡ ਕੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫੌਜ ਭੇਜੋਗੇ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਇਹ ਹੱਲ ਹੋਵੇਗਾ ਸੰਤਾਂ ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਤ ਦੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਪਹੁੰਚਣ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਫੌਜ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਤਸਵੀਰ ਚੰਦ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ
गिरफ्तार ही कर दिता, पंजाब नूं फौज दे हवाले कर दिता गया। संत जरनैल सिंह नूं भिंडरा वाले नूं फड़न वास्ते महापुरशां नूं हुक्म जारी हो गया। जिले भी उत्थे हजारों योधे ने इन्हां नूं अतवादी बना के मारन का फैसला ले लिया। चार जरनैल अरण वैद्या, सुंदर जी, कुलदीप सिंह बराड़, अरणजीत सिंह दयाल, चौधरी कमांड थले 2.5 लाख फौज पंजाब की धरती से तैनात कर दी। कल्ली 50,000 फौज पूरे अमृतसर शहर में घेरा पा के बैठ गए। सीआरपी, बीएसएफ, ये सब अलग अलग ने, पूरा चप्पा चप्पा धरती का सील कर दिता गया। अपने च घर तो निकल तक की इजाजत नहीं। असी जो पिछे भी इतिहास पढ़ते हाँ, कई बार इतिहास में भुलेखे पै जाते हैं, वो पुश्त दर पुश्त चलते रहते हैं। कदे पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी की शहादत हुई सी, गौर करो जरा। अज उन्होंने किए हुए तमीर अस्थान के उत्ते ऐसी दशा वर्तन लगी है। जदों पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी सच्चे पातशाह नूं शहीद करना सी ना, उस वक्त भी ऐसी दशा वरत गई सी। इस इतिहास में असी एक गल बयान करते हाँ, तुसी बहुत वारी सुनी होगी, सियाणे गुरसिख बैठे हो, कि चंदू दी नौ सतगुरां दे कोल जदों उस किले विच लाहौर दे विच बंद सन, सतगुरां ते जुल्म दी इंतहा हो रही सी, उस वक्त तो चूरी लैके सतगुरां दे कोल पहुंची है, सतगुरां दे कोल दुध लैके पहुंची है। पर मेरे दिमाग में हाले तक गल समझ नहीं आई, सतगुरां दी शहादत लाहौर विच हो रही है, चंदू दीवान है समय की सरकार का, जहांगीर का, उहदा परिवार दिल्ली विच बैठा है। दिल्ली तो लैके लाहौर की तुसी दूरी माप सकते हो, चार दिनों विच ये सारा साका वापरे है। जदों के पंजाब की धरती का चप्पा चप्पा जहांगीर ने जिस तरह 84 वेले सील कर दिता सी, इस तरह सारी धरती सील कर दिती सी। पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी की शहादत कोई मामूली गल नहीं। अगर सिख भड़क जान, सतगुरां की शहादत के उत्ते कंट्रोल करना बड़ा औखा हो जाएगा। इस वास्ते पहले ही पूरे पंजाब नूं करफ्यू की हालात में तब्दील कर दिता। मैं सोचदा तारीख दान ते इतिहासकार लिखते ने भी चंदू की नौ चूरी ते दुध लैके गई, पर मैं सोचदा अज वर्गा युग नहीं सी। जे हुण वांगू हैलीकॉप्टर जां हवाई जहाज हुंदे ते मन लैंदे भी फ्लाइट दे उत्ते पहुंच गई होवेगी। चार दिन विच दिल्ली तो पहुंचना जदों के बिल्कुल पैदल रस्ता सी, कोई आवागजाई दे साधन नहीं सन, यह चौं दिनां दे विच विच हजूर दे कोल चंदू की नौ किवें पहुंच गई। जदों के जहांगीर दी सारे सिपाही तैनात ने, इहदा सारा चंदू जिहड़ा है यह बिल्कुल उत्थे तैनात है, ते पहुंचण दी मेरे दिमाग विच हाले तक ते समझ नहीं आई। पुछिया मेरे उस्ताद जी एक गल दसते सन, मैं पूछ बैठा उन्हां, मैं कहा जी हकीकत, कहन लगे हकीकत यह है भी सब तो पहला गल जिहड़ी सी, मेरी कौम ने वैसे बहुत महान विद्वान ने, मैं उन्होंने दर्शन दीदार नहीं किए, सोहण सिंह जी कुकेवाल, कह लगे उन्होंने सब तो पहला गल लिखी सी, ते बेटा मैं उन्होंने पूछ बैठा भैया तुसी गल किस आधार से लिखी है, उन्हें आख्या जी मैं बजुर्गों को गल सुनी है, तो बजुर्गों को गल सुन के लिख दी। कई बार असी सुन के गल लिख दें, पर जिहड़ी अखी गल देखी होवे उहदा ते सुनन दा बड़ा फर्क हुंदा है। बस ऐन उस तरह पूरा पंजाब जिहड़ा सी इह सील कर दिता गया, किसी नूं घरां तों बाहर निकल की इजाजत नहीं, कोई पैदल चल नहीं सकता। अगर कोई भुलेखे नाल बाहर पैदल आ जाए चल पवे सड़क के उत्ते, फिर उहदी जिंदगी की खैर नहीं, उहदी जिंदगी का अंत कर दिता गया। बहुत इस तरह मारे गए, फौज ने घेरा पा लिया। 1 जून नूं सीआरपी ने 7 घंटे दिन दे विच श्री हरिमंदर साहब ते फायरिंग की। 3 जून नूं पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी का शहीदी पुरब से, 3 जून 1984 नूं
निहाल सिंह दे वाले बिल्कुल मधे मधे तो अगे सैदो की पिंड है। पंचम पातशाह की शहादत के गुरपुरब के संबंध में मेरा कीर्तन का प्रोग्राम सैदो की सी। मोगे तक मैं चला गया, 2 बजे मोगे पहुंचे हैं। जब मोगे पहुंचे पता लगा भी सब बसा बंद हो गई ने, पंजाब विच करफ्यू लग गया, पूरा पंजाब फौज के हवाले कर दिता गया। पता नहीं हुण की कुछ होगा। 7 घंटे गोली चली, सुरबीर बहादुर योद्धा ने इहदा कोई जवाब नहीं दिता, गया बिल्कुल खामोश ने। हुण जदों पता लगा संत जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरां वालियां नूं भाई फौज के हवाले पंजाब कर दिता है, फौज आएगी चढ़ के आई घेरा पवेगा, CRP BSF दियां जिन्नियां कंपनियां ने सब ज्यादा तो ज्यादा तैनात कर दित्तियां गईयां ने। उस वेले भाई अमरीक सिंह जी संतां दे कोल बैठे ने, जनरल सबेग सिंह कोल बैठा है, इन्हां ने आपस विच बैठ के कोई गलबात की, जिन्हें भी जुझारू सन सारे उन्हां सूरबीर बहादुर योद्धियां नूं जदों असीं कते तस्वीरां ते आपां उन्हां बच्चियां वल नज़र मारदे हां, उन्हां नौजवानां वल, इन्ने सुंदर चेहरे खालसाई रंग विच रंगे हुए, खालसाई बाणा तन ते पहनिया होया है, सिर ते गोल दस्तारा ने, गले गात्रे विच उन्हां दे कृपाना ने, ते जिहड़े हथियार असाल्टा जां उस वक्त उन्हां दे कोल ने हत्थां विच पकड़े हुए, असीं उन्हां वल वेखदे हां। छोटे छोटे फुट दे मशहरे वह मावां दे लाल जिन्हां ने आपां कौम की खातर धर्म की खातर अर्पण कर दिता सी, जीवन कौम दे लेखे ला दिता सी। महापुरशां ने सारे बहादुर योद्धियां नूं उन्हां मर जुड़ियां नूं करके एक थां कट्ठा ते समें दी सरकार नाल और जुल्म दे खिलाफ टक्कर लैण वास्ते हरिमंदर साहब की यह जिहड़ी आन शान है यह बरकरार रहे जिन्ना चिर जिंदगी विच सवास है जान है, जिवें महापुरशां ने कहना शुरू किया वो तस्वीर क्यों दुश्मन दा मोर दियो, कलगी धर दे शेरों मुंह दुश्मन दा मोर दियो। हर मंदिर ते फौजा जुल्म कमाया अंतां दा, हर मंदिर ते फौजा जुल्म कमाया अंतां दा, खून खोलिया उदो पिंडरां वाले संतां दा, खून खोलिया उदो पिंडरां वाले संतां दा। कहा सिंगा नू सिंगो, कहा सिंगा नू सिंगो, मार वैरी दा तोड़ दियो, मार वैरी दा तोड़ दियो। करगी धर दे शेरो मुंह दुश्मन दा मोड़ दियो, करगी धर दे शेरो मुंह दुश्मन दा मोड़ दियो। हर मंदिर दी खातर तन मन लेके ला दईए, हर मंदिर दी खातर तन मन लेके ला दईए, चढ़ आए दुश्मन नू तारे दिने दिखा दईए, चढ़ आए दुश्मन नू तारे दिने दिखा दईए। निंबुआं वांगू वैरी दल दे निचोड़ दियो, हां जी खून निचोड़ दियो। कलगी धर दे शेरो मुंह दुश्मन दा मोड़ दियो, कलगी धर दे शेरो मुंह दुश्मन दा मोड़ दियो। ਸ਼ਹੀਦੀ ਜਾਮਾ ਦੀ ਬੜ ਭਾਗੀ ਬਣ ਲੈ ਕੇ ਦਾਤ ਸ਼ਹੀਦੀ ਜਾਮਾ ਦੀ ਦੱਸਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਲ ਦੇ ਨਰਕ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿਓ, ਦੱਸਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਲ ਦੇ ਨਰਕ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿਓ, ਦੱਸਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਲ ਦੇ ਨਰਕ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿਓ, ਨਰਕ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਰੋੜ ਦਿਓ। ਕਰਕੇ ਧਰਦੇ ਸ਼ੇਰੋ ਮੂੰਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਮੋੜ।
ਭਿਆਨਕ ਕਾਮ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹੋ ਜੇ ਜਦ ਸਮੇਂ ਭਿਆਨਕ ਕਾਮ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਣਖੀ ਜੋਦੇ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕੋਲ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਣਖੀ ਜੋਦੇ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕੋਲ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੰਦਰਾ ਦੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਰੂਹੋਂ ਪੁੱਤ ਵਿਛੋੜ ਦਿਓ ਇੰਦਰਾ ਦੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਪੁੱਤ ਵਿਛੋੜ ਦਿਓ ਇੰਦਰਾ ਦੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਰੂਹੋਂ ਪੁੱਤ ਵਿਛੋੜ ਦਿਓ ਜਿਸ ਤੋਂ ਕਰਿਓ ਲੋ ਜਾਈਏ ਨਾਮ ਕਹੇ ਬਲਵੰਤ ਵਿੱਚ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਜੋੜ ਦਿਓ ਵਿੱਚ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਜੋੜ ਦਿਓ ਕਾਕੀ ਤਰਦੇ ਛੇਰੋ ਮੂੰਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਮੋੜ ਦਿਓ ਕਾਕੀ ਤਰਦੇ ਛੇਰੋ ਮੂੰਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਮੋੜ ਦਿਓ ਹੋ ਕਾਕੀ ਤਰਦੇ ਛੇਰੋ ਮੂੰਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਮੋੜ ਦਿਓ ਸੰਤ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਪੰਗਾਰ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਯੋਧਿਓ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜਾਂ ਫੌਜ ਦਾ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਫੌਜੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣ ਦੇਣਾ ਜਿਹਦੀ ਜਾਨ ਜਾਨ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚਲੀ ਜਾਵੇ ਪਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਲਗੀਧਰ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਦਾਨੀ ਕੈਸੀ ਸਪਿਰਿਟ ਤੇ ਵੀਰਤਾ ਖਾਲਸੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਕਦੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਲਈ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੋਂ ਪਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਪੈਗੰਬਰ ਕਹਾਉਣ ਵਾਲੇ ਡੋਲ ਗਏ ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਧਰਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਪਕਾਰ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜੰਜੀਰਾਂ ਕੱਟਣ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਲੱਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਲਵਾਂਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੈਦਾਨੇ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਉਸ ਵਕਤ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਸਿਧਾਂਤ ਜਿਹੜਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਿਧਾਂਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਸਿਧਾਂਤ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਰਮ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਚਿੱਠੀਆਂ ਪਕੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਸੂਬਾ ਸਰਹੰਦ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਹੈ ਇੱਕ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਾ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੀ ਹੈ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਬੇਟਾ ਕੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਕਮਾਂ ਦੀਆਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਲ੍ਹਾ ਛੱਡ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਮੁੱਕ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ ਕਿਲ੍ਹਾ ਛੱਡਿਆ ਲੜਾਈ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇਗੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਤੇਰੀ ਲੜਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਦੀਨ ਤੇ ਕੋਈ ਧਰਮ ਤੇ ਕੋਈ ਅਮਾਨ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲੜਾਈ ਮੁੱਕੇਗੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਵੱਧ ਜਾਣਗੀਆਂ ਬਿਜਲੀ ਵਾਂਗ ਗਿੜਗੜਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗਣਗੀਆਂ ਫਿਰ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਿਲ੍ਹਾ ਛੱਡ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਛੱਡ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ
माता जी तुसी आख रहे हो मुसीबत वधन गया। माता जी कहन लगे हां। फिर किला छुड़वा रहे हो? माता जी कहन लगे हां। जदों तू पद्दरे मैदान विच नीले आसमान की छत थले खड़ा होवेगा, ना तेरे कोल कोई फौज होवेगी, ना कोई जंगी साजो समान होवेगा, ना तेरे कोल कोई किला होवेगा, ना तेरे कोल हथियार होणगे, ना तेरा कोई संगी साथी होवेगा। तू कल्ला ही नीले आकाश की छत थले खड़ो के एक गल आखेगा कि निश्चय करे अपनी जीत करो। उस वेले मैं समझांगी कि मैं अपनी कुख दे विचों किसे बहादुर नू जन्म दिता है, अज मेरी कुख सफली हो गई, मेरा संसार ते आना सफल हो गया। सतगुरां ने सिखां नाल भी विचार कीती सी, किला छड़ देना चाहिए। सतगुरां ने पुछ के इथों किला छड़िया है, पर जब बाबा अजीत सिंह जी चमकौर की घड़ी विच सामने खड़े ने, सतगुरां ने पुछया नहीं सिखां नू अजीत सिंह नू मैदाने जंग विच भेज दिए नहीं। मैं सलामी तारीख नू पढ़न दा समझण दा यतन कीता है। हजरत मुहम्मद साहब दे दादा जी इन्हां ने खुदा दे सामने एक प्रेयर कीती, अरदास कीती, अरजोई कीती। इन्हां दा एक चश्मा है जिन्हों आबे जमजम आखदे ने, इहदी कहानी बहुत लंबी है। कहिंदे ने आबे जमजम दा चश्मा जिहड़ा सी ओह सुक गया, इहदा नां अबुल मुतल्लब है। इन्हें खुदा दे सामने अरजोई की, खुदा जे चश्मा मुड़के फुट पवे चालू हो जाए मैं अपना पुत्र एक तेरे नां तो कुरबान कर दिया। करनी खुदा दी, वह चश्मा फुट पिया चालू हो गया। हुण वारी आई अपना बचन नभाउण दी। जदों बचन नभाउण दी वारी आई, इन्हें अपने पुत्र अब्दुल्ले नूं तैयार किया। अब्दुल्ला हजरत मुहम्मद साहब का बाप सी, इहदी कुरबानी देण वास्ते। जदों इन्हें कुरबानी देनी चाहिए, इहदी मां ने रौला पा दिता, शोर मचा दिता। इन्हें आख्या बिल्कुल नहीं, मैं अपने पुत्र की कुरबानी नहीं देनी। आ होर बथेरे ने, यह किसी की कुरबानी दे दे, इहदे 12 पुत्र सन ते 12 दे 12 एक मां दे नहीं, इन्हां दी मावां भी अलग अलग ने। जदों ने रौला पाया ते सोचदा है भी हुण की करा, इहदे कुछ नाल बंदे ने उन्होंने राय दी, उन्हें आख्या भी परचियां पा लो, आ 12 पुत्र ने तेरे, इन्हां दी परची पाओ, जिहदा नां आवे उहदी कुरबानी दे दिओ। 12 परचियां ते 12 नां लिख के रख दिते। विचों एक सियाणे ने परची चक्की ते जदों परची चक्की उहदे उत्ते अब्दुल्ला दा नां लिखिआ होइआ सी। जदों उहदा नां पढ़िआ उहदी मां ने फिर रौला पा दित्ता। इतिहास इह गल कहिंदा है कि 12 वारी परचियां पाईआं गईआं, 12 वारी ते 12 वारी अब्दुल्ला दा नां निकलिआ, पर उहदी मां ने कुरबानी नहीं देण दित्ती, अड़ गई, बड़ी जिद कीती। आखिरकार एक सियाणा बंदा सी, असलामी मत नाल तुलक नहीं रखता है, पारसी से, इन्हें आख्या मेरी एक राय मनो, मैं एक तुहानू सलाह दिना है। उन्हें आख्या दस। कहन लगे इहदी जगह 12 ऊठां की कुरबानी दे दिओ। ना उन्हें वादा किया खुदा नाल, बेजुबान बेदोशे पकड़ के मार दिओ। फैसला ले लिया, ठीक है। आ बकरीद जिहड़ी है ना, उस दिन तो बनी है बकरीद, उन्हें बेदोशियां की कुरबानी दे दी गई। पर अज धन गुरु कलगीधर पिता पुत्रां दे दानी पंथ दे बानी बाबा अजीत सिंह नूं तैयार करके मैदाने जंग विच भेज रहे ने। यह नहीं आख्या सिंघां नूं पालो परचियां, जे अजीत सिंह दा नां आ गया तो भेज देंगे, नहीं तो नहीं। बाबा अजीत सिंह की शहादत तो बाद बाबा जुझार सिंह जी सामने आए, जदों इजाजत मंगी ना जाण दी, ते सतगुरु सच्चे पातशाह कहण लगे वाह पुत्रा वाह बेटा, अज तू कौम नूं ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਾਂਗ ਕੋਈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਧਰਮ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਵਤਨ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਕੌਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਡਿੱਗੇਗਾ, ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਲਾ ਕੇ ਮਗਰ ਖੜੇ ਹੋਇਆ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਥਾਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਫੁੱਲ ਬਾੜੀ ਹੋ
सदा गीत शहीदां दे गाम दिए कर कर याद शहीदां दे कारनामे ओ मोइयां कमां विच जिंदगी आम कलगीधर पिता ने दूर कर दिता जेड़े सदा बेअणख होके बेगैरत होके एक कायरां दा जीवन बतीत कर रहे सन सतगुरां दा विच वीरता भर दिती कई सदियां गुलामी दे असर हेठां देशवासी भुल बैठे अणखान अपनी दो दो बट्टियां उन्हां दा मुल पैंदा खोई बैठे सन नाज ते शान अपनी मालक कुत्ते तो बिल्ली जो दूर रखदा है दूर रखते सन धी जवान अपनी किते मुगल दी नजर ना पै जावे यो सोचते सन लाभ ते हान अपनी चक्की पुड़ा अंदर दड़े जांदे आनू अति लोड़ सी चक्की तड़ावने दी ताइयो सूरमे श्री दशमेश जी नू पासी लोड़ सी अमृत छकावने दी आप पढ़ रहे हो ना सामने लिखा होया 1/11/2010 कल दा दिन है सोमवार सन जवानी विखे अमृत दी दात खंडे बाटे दा अमृत छकाया जाना है सत्कार युग सतसंगत जी दो हाथ जोड़ के बेनती करांगा ये वडमुली दात कलगीधर पिता ने बख्शिश की है सतगुरां ने रहमत की है साडे ते सारा परिवार उन्होंने वार दिता खालसे दी खातर शायद मैं पिछे भी बेनती की है 18 साल का सपुत्र बाबा अजीत सिंह पौने 5 साल के पुत्र तो कुरबान कर दिता पौने 5 साल का पुत्र खालसा 1699 नूं साजिया 1704 नूं मैदाने जंग विच चमकौर दी गढ़ी विच हजूर कुरबान कर रहे ने 18 साल का पुत्र कुरबान कर दिता आ पौने 5 साल का मेरा छोटा जिहा जिहड़ा खालसा पुत्र है हाले छोटी उम्र विच है ये चढ़दी कला विच रहे ये सिर उच्चा करके जीवे अणख ते गैरत स्वैमान नाल जीवे वाली विक गया वाली अरशां दा विक गया उहनां उत्तों विके उस ते जो दरबार अंदर जिन्हां धर्म ते कौम तो सीस वारे ओ अमर हो गए संसार अंदर सीस धर के तली ते पै गली पुरच गए ओ सिखी दी तार अंदर करन सूर में ओ परवाह किस दी बेपरवाह जो होए प्यार अंदर हस मरण ना डरन ना हटण पिछे वधण फुलण ओ तेगां दी मार अंदर जिसने कायरां दी काया नूं पलट दिता खबरे की सी खंडे दी तार अंदर सच्चे पिता दे नीले वालिया कौम दे शहनशाह कौम भुलेगी किवें उपकार तेरा हंजू किसे दे तथो ना देख होए ते जिस्म हो गया लहू लुहार तेरा नासी तिलक रहना नासी जंजू रहना पिता हुंदा ना दिल्ली वार दिता हो रिणी सदा रू हिंदू सुस्तान तेरा हो रिणी सदा रू हिंदू सुस्तान सच्चे पिता दे नैणा दे नूर उधर साहेब श्री अजीत जजहर वेखो कच्ची गड़ी चमकौर दी दस दिए ਅਰਤਾ ਵੀਰਤਾ ਦੇ ਚਮਤਕਾਰ ਵੇਖੋ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜ ਸੀ ਬਾਹਰ ਜਰਵਾਣਿਆਂ ਦੀ ਅੰਦਰ ਸਿੰਘ 40 ਹਸ਼ਿਆਰ ਵੇਖੋ ਧਰਮ ਯੁੱਧ ਦੇ ਚੜੇ ਨੇ ਚਾ ਕਿਦਾਂ ਇਧਰ ਖੜਕਦਾ ਸਾਰ ਤੇ ਸਾਰ ਵੇਖੋ ਓਏ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜਾਂ ਨੂੰ ਕੱਲਾ ਭਜਾਈ ਫਿਰਦਾ ਹੈ ਮੋਹਕਮ ਵੀਰਤਾ ਦੱਸੇ
ललकार अंदर भुखण भाणिया लखां नूं वक्त पाया खबर की सी खंडे की धार अंदर कलगीधर पिता सचे पातशाह जिन्ह ने आप बुक करके पंजां दे सामने आख्या तुसीं पूरे हो गए हो ते मैनू पूरे कर दिओ अज मैनू भी अपने वर्गा बना लो पता नहीं की शक्ति सी सत्कारयोग सतसंगत जी खंडे बाटे दा अमृत चकना कलगीधर पिता दे वीर सपुत्र बन के अपने पिता वाले बन के रहता विच परपक रह के ये अपना जीवन सफला कर लईए संसार ते आया सफला हो जावे जीवन आदर्शक हो जावे बेनती करा सतगुरां दे वीर सपुत्र संत बाबा जरनैल सिंह जी पिंडरां वाले जेड़े वंगार के सूरबीर बहादुर योधियां नूं तैयार कर रहे ने यह सतगुरां दे एक एक बचन ते मर मिटन वास्ते जयकारे छड़ के परवानगी दे रहे ने इक्का दुक्की गोली चलती रही दो तरीक आखिरकार 4 जून का दिन चढ़िया 4 जून 1984 नूं जिवें हुण पूरी तरह घेराबंदी करके तोपां बीड़ के आधुनिक हथियारां नाल जिवें हरिमंदर साहब ते हमला किया जिवें कहर वापरिया वो चंद शब्द इहो अंक 4 जून नूं चलाया
की नहीं होया। ए ना पुछे कोई दुश्मन दे भी नाल ना होवे, जो साडे नाल होई सोने जरत श्री हरमंदर आप जिथे रब वसता, कर कर करके कैर दी बदली उस धरती ते चोई, सौण महीने वर्खा धोवे जो प्रकृति सारी, एदा ही परकरमा सारी लहू मिज ने धोई, गिणती विच भी आ नहीं सकते बंदे पूरे पूरे इस शहीदी माला दे विच जिस जिस जिंद परोई। अकाल पुरख ने, अकाल तख्त ने, अकाल पुरख को अर्ज गुजारी, मीरी पीरी दे मालका तक दशा हमारी, मेरे मारे गोले तोप दे ते टैंक चढ़ाए, मेरे अंदर बाहर जालमा ने लांबू लाए, उल्टा खेल परमदा की हेरा फेरी, दुख भंजनी बेरी वेख लै दुखा ने घेरी, बेरी बाबे बिरद दी उमरा तो वड्डी, अंग अंग ओदा छांक के है लको वड्डी, उल्टा खेल परमदा की हेरा फेरी, दुख भंजनी बेरी वेख ले दुखा ने घेरी, अज सुखा सिंह मताब सिंह किथे जा सुते, अज लखा मसे रंगड़े आण के मेरे ते टुटे, जुल्म दी इंतहा हो गई। गुरु दे घर विच गोलियां वजियां, गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पावन स्वरूप विच गोलियां वजियां, दो दिन 7 ते 8 नूं हरिमंदर साहब ना सतगुरां दे पावन स्वरूप दा प्रकाश होया ते ना इलाही बाणी दा कीर्तन होया। जिथे हर वेले इलाही बाणी दीआं मदर धुनां उठदीआं सन, हर गुरसिख नतमस्तक होके दर्शन दीदार करके मन दी शांति प्राप्त करदा सी, ओ सरदालु सिख संगतां जिहड़ियां शहीदी दिहाड़ा मनाउण वास्ते पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी दा शहीदी पुरब मनाउण वास्ते चल के आईआं सन, मौत दी अंगोश विच चलीआं गईआं। छोटे छोटे बच्चे जिहड़े सन जालमां ने को को के मार दित्ते। आ शाम दा दीवान करीदा, हर रोज दो छोटे छोटे बच्चे ने वो दरबार विच आउंदे ने, नतमस्तक हुंदे ने, बिल्कुल छोटे छोटे ने, हाले कोई सोझी नहीं, पर मां बाप वालों सिखिया है। वो बच्चे अपनी छोटी जी बहुत उच्ची आवाज करके जकारा चढ़ते, तानो बच्चे ने जेड़े समाप्ति तो बाद इत्थे खड़ो के सतनाम ते वाहिगुरु का जाप संगतां नूं जपाउंदे ने, वो छोटे छोटे बच्चे उन्हां विच खड़दे ने, जदों इत्थे फिरदे तुरदे ने हर मनुख की नज़र तकरीबन उन्हां दे पिछे घुमदी है। आ छोटे छोटे बच्चे जदों असीं पार्कां विच जां किते इकट्ठ विच इन्हां नूं खेलदे वेखदे हां, मनुख की आत्मा प्रसन्न हुंदी है, खिड़े हुए फुल्लां वांग उन्हां बच्चियां नूं वेख के मैं तो हैरान हो जांदा है। कदे कदे बंदा सिंह की गोद विच उहदा 4 साल का पुत्र रख के आख्या इत्थे छुरी चला, बंदा सिंह ने आख्या मैं तो कदे जालम के बच्चे ते भी छुरी नहीं चलाई, उन्हें भी मारन का यतन नहीं किया, तो मैं अपने बच्चे के उत्ते छुरी चलावां, पर वो जालम उन्होंने अंदर केड़ा पत्थर दिल होवेगा जिन्हां ने बच्चियां नूं चक चक के को को के लाशां दे थले दे के तड़फदिया होया नूं, विलकदिया होया नूं, मां मां पकारदिया होया नूं मौत दी अंगोश विच मौत दी गोद विच सड़ा दिता, जुल्म दी इंतहा हो गई। सत्कारयोग सत संगत जी, सूरबीर बहादुर योद्धा ने आखिरी दम तक फौज का डट के मुकाबला किया, तोपां दे मूंह मोड़ दिते, टैंक चले, अकाल तख्त ढाया, हरिमंदर साहब ते कहर दी अग वरसाई, सब कुछ तहस नहश, सारे बुरज बर्बाद कर दिते, लागे लागे घर तक कहर वरत्या। एंडी फौज 1965 ते 1971 की लड़ाई वेले भी शायद जिहड़ी पाकिस्तान नाल साडी लड़ाई हुई है इन्नी फौज ना लगी होवे, इहदा असला ना चलिया होवे, जिन्ने के दुनिया की पंजवी ताकत ने अपने ही घर विच अपने दे उते ही चलाउण वास्ते नष्ट किया, जो कुछ किया, बड़ी दुखदाई घटना वापरी। हालात नॉर्मल होए पर हर मनुख की आत्मा करला लई है, हर दर्दी दिल जिहड़ा है रो रहा है। सरदार केर सिंह जिहड़ा दिल्ली विच है, इहदी आत्मा ते बड़ी भारी सट वजी है, सोचदा है कदों वक्त आवे इस गल का बदला चुकाया जाए। सरदार बेअंत सिंह
रिश्तेदारी विचों सरदार किर सिंह का फुफड़ लगता है। एक दिन यह मोती बाग गुरद्वारा साहब तो आ रहा है, आद्या आद्या रस्ते बेअंत सिंह मिल पिया। आख्या फुफड़ जी किधरों आए हो? कह लगा मोती बाग गुरुद्वारे तो आ रहे हैं, कलगीधर पिता की चरण छो धरती परस गए, अज मैं उत्थे एक अलौकिक घटना वेखी है। अगर तुसी सही खालसे दे दर्शन दीदार करते हो तो जिस पिता ने खालसा साजिया है रहता विच परपक उहदे हथ विच बाज है। बाज एक जानवर है मासाहारी मांस खाण वाला, इहदा पिंड विच आउणा शहर विच आउणा वसों विच आउणा आबादी विच आउणा बड़ी औखी गल है। यह जंगलों विच रहण वाला है, पर अज गुरुद्वारा मोती बाग दे निशान साहब दे थड़े ते बैठा है। गल फैल गई, दर्शन दीदार करके आ रहा है भाई केर सिंह। इन्हें जदों बलवंत सिंह नूं आख्या भी जा तू भी दर्शन करके आ, सतगुरां दा बाज कोई सुनेहा लैके आया है। इन्हें आख्या वाह फुफड़ जी तुहाडे विचों वहम नहीं गए, सदा तुसी पखंड की पूजा करते रहे हो, अगे तुसी संत जरनैल सिंह भिंडरा वाला जन सिंह संत जरनैल सिंह भिंडरा वाला रौला पा के सब कुछ बर्बाद करवा दिता, की खटिया दे विचों इन्हीं नास्तका वाले शब्दों नाल ये बोल रहे। तो हुण तुसी कह रहे हो भी बाज आया, तुहाडे कहण दा मकसद इहो होवेगा ना भी वह कलगीधर पिता का कोई सुनेहा लैके आया है तो इंद्र नूं मार दिओ, इहो गल आखणी चाहुंदे हो? केर सिंह ने आख्या नहीं, मैं हाले तेनूं यह गल नहीं आख रहा, मैं तो तेनूं आख रहा भी बाज आया तो वह दर्शन करके आ, जां शायद तेरे दिल आत्मा जिहड़ी है वह कोई बदल जाए, कोई अंदरों आवाज दे दे। कहण लगा नहीं मैं तुहाडी गल नहीं मनदा, यह बिना सत श्री अकाल बुलाया थोड़े जिहा गुस्से विच अपने घर नूं चला गया। उदों बाद नहीं मिलिया केर सिंह नूं 10-15 दिन, अज अपनी ड्यूटी ते तैनात है। इहदे नाल एक सिपाही है जिसका नाम बलबीर सिंह है, यह दोवें पंजाबी दोवें योधे, दूजे इंडो तिब्बतियन के जिन्हें भी सिपाही ने वह सारी इन्हां दी भाषा नूं नहीं जानते, अज सुरक्षा की ड्यूटी ते खड़े ने। बलबीर सिंह आपस में गल्लां कर रहे ने दोवें समय के हालात ते हरिमंदर साहब के बारे ते की वेखते ने। लागे एक टाली का दरख्त है, बाज उहदे उत्ते आके बैठ गया। जदों बाज बैठा तो बलबीर सिंह ने आख्या बेअंत सिंह मार नजर जरा, दसम पिता का बाज आ गया। इन्हें नजर भर के वेख्या तो आख्या वाह तू भी मेरे फुफड़ केर सिंह वर्गा ही है, उहदे विच ते तेरे विच कोई अंतर नहीं। आ माड़ी जी चिड़िया खाणी लगन वेखदे हो तो बाज दा रौला पा दिंदे हो। यह गल्लां कर रहे सन, गल्लां करदिआं करदिआं बेअंत सिंह ने थोड़ी उच्ची आवाज विच आख्या, कहण लगा मैं अज मन लवांगा जे बाज मेरे हथ दे उत्ते आके बैठ जावे। नाल ही अपना बाजू भी चक दिता, इन्हें आख्या जे मेरे हथ दे उत्ते बैठ जावे मैं मन लवांगा कि सच्ची मुची ये कलगीधर पिता का बाज है, तो जिहड़ी भी सतगुरु ड्यूटी लाउणगे वह मैं निभावांगा। वादा करदा बलबीर सिंह तेरे नाल, सब तो पहले इंदिरा गांधी नूं गोली मैं मारा। यह गल्लां करदिआं करदिआं कर ही रहे ने, बाज ने मारी उडारी ते इहदे हथ दे उत्ते आके बह गया। बलबीर सिंह ने आख्या हुण दस की चाहुंदा है? बाज इहदे वल तक रिहा सी, बेअंत सिंह दी अखां विचों हंझू वह रहे सन। इन्हें सतगुरु के चरणों से सीस झुका के आख्या, इन्हें आख्या कलगीधर पिता जी मैं तुहाडी महानता नूं जाण नहीं सकिया, मेरे फुफड़ ने बड़ा समझाउण दा यतन किया पर मैं नहीं जान सकिया। सतगुरु सच्चे पातशाह जी मेरिया सारिया भुलां मैनू मुआफ कर दिओ, ते मैं अज वायदा करदा है कि जिहड़ा भी तुहाडा हुक्म होवेगा पूरा करांगा। जिहड़ा भी जालम ने हुक्म दे के गुरु रामदास जी नगरी ते कहर वरसाया उहदा बदला मैं लवांगा, पक्का प्रण कर लिया। बाज उडारी मार गया। शाम का वक्त है, तुर पिया। इन्हें अपना स्कूटर अपने फुफड़ के घर वाल मोड़ लिया, केर सिंह वाल। जा दरवाजे की घंटी नपी, इहदी सत्कारयोग भूआ बीबी जसवीर कौर ने दरवाजा खोलिया, इहदे कदमां नूं हथ लाया, असीस दित्ती। उहने पुछिया कहिंदा साडा भिंडरा वाला किथे है, क्योंकि आम लोग जिहड़े सन इह केर सिंह जी नूं साडा भिंडरा वाला कह के बुलाउंदे सन, ऐसा जज्बा सी अंदर सिखी सिद्धांतां दा। उन्हें आख्या जी रह रास्ता पाठ करदे ने अंदर, बैठ गए अंदर जाके सोच रही है
भी अज कैसी गल है शाम के वक्त कदे भी यह बेअंत सिंह साढ़े घर नहीं आया उस वेले तो गलासी लाने का टाइम होंगे यह अज कि आ गया इन्हें जाके कमरे में दाखिल होया रहिरास साहब का पाठ हो रहा बैठ गया रहिरास की समाप्ति हुई अरदास की गुरु चरणों में केर सिंह ने सच्चे पातशाह जी बल बख्शो कौम के सिर तो करजा लथ जाए कौम की डिगी हुई पग मुड़के द्वारा सीस ते रखी जाए जालमां नूं सजा दी जाए कौम का कर्ज ला दिता जाए अरदास करके गुरु चरणों में गुटका रमाल में संतोख के रख दिता पूछया भी आ बेअंत सिंह कि हाल है कह लगा फुफड़ जी तुहाडे कोलों माफी मंगण वास्ते आए मैं तुहानूं समझ नहीं सकिया ते उस दिन जिहड़ी मैं तुहाडे नाल गलबात कीती सी उहदी मैं माफी मंगण वास्ते आया माफी दे दिओ जसवीर कौर ने दी भूआ ने चाह लिया के दिती चाह पीती गल्लां बातां करदिआं कह लगे जिहड़ा मैनूं हुक्म लावोगे मैं हुक्म मन्नण वास्ते तुहाडे तैयार दसो मैनूं इहने आख्या वक्त आया ते दसांगा इन्नी गल कह के यह लैके अदाजत से अपने घरों चला गया सारी रात केर सिंह सोचता रहा भी यह कहानी की वापरी है क्योंकि बाजवाली जिहड़ी घटना सी वो इन्हें दसी नहीं यह दो सिपाहियों नूं पता है तो गुप्त रखना इनू बहुत जरूरी है अगर खुल जाए पोल तो कहानी सारी बिगड़ सकती है यह इन्हें अपने फुफड़ नाल सांझी नहीं की चला गया दूसरे दिन फिर मिलाप होया गलबात सांझी हो गई प्रोफेसर दर्शन सिंह रागी रखड़ी तो तीन दिन अगों आए उत्थे दिल्ली विच उन्होंने कीर्तन किया कीर्तन दे विच गल आखी ते रखड़ी का त्यौहार नहीं मनाउणा जिहड़े अज भैणां दे वीर जेलां विच बंद ने जां जिन्हां दे भैणां दे वीर सदा लई विछड़ गए ने जदों भैणां अपने वीरां दे गुट ते रखड़ी बन्नण गईआं उह भैणां वेखण गईआं ते उन्हां दे दिल ते की बीतेगी इस वास्ते रखड़ी का त्यौहार नहीं मनाउणा ते दूसरी गल दिवाली का त्यौहार भी नहीं मनाउणा सिखां दी काली दिवाली ऐतकी मनाई जाएगी क्योंकि जदों आतिशबाजी चलेगी तो सिखां दे सीने विच जिस तरह हरिमंदर साहब गोले वज रहे सन वो याद ताज़ा हो जाएगी दिलों के दर्द दिलों के नसूर जड़े ने वो फिर फुट फुट पैणगे अंगूर हरे हो जाएंगे ये गल बेअंत सिंह ने सुनी बैठा है कीर्तन दरबार में केर सिंह बैठा है ये गल सुन दिया फुट फुट के रो पिया केर सिंह ने आख्या मर्दबान रोना नहीं बदला लेना है बदला मर्द बदला लेंदे ने इन्हें आख्या ठीक है प्रोग्राम बना लिया छुट्टी लैके जाण दा सोचदा भी कोई साथी लभना चाहिए हुण जिहदे नाल भी गल करदा है हामी भर के सारे साथ चढ़ जाते हैं इहदे नाल ड्यूटी करदा है सरदार सतवंत सिंह ते पहलवान भी है अखाड़े विच कुश्ती भी लड़दा है इन्हें आख्या जिहड़े माझे दे मज़हल ने यह बचन के बली होंगे ने बड़िया बड़िया कुरबानियां इन्होंने कीतियां ने टोके वेख लीए इन्हें आख्या सुना सतवंत सिंह की हाल ही इन्हें आख्या सर जी हाल कोई इन्ना वधिया नहीं इन्हें आख्या अपनी जबान तो सर नहीं आख क्योंकि पदवी अनुसार उन्हें आख्या उहदा रैंक उच्चा सी उन्हें आख्या भाई बंदी नाल गल कर दिवाली आने वाली है उन्हें आख्या तुसीं सुनिया नहीं प्रोफेसर साहब का आ जो विख्यान सी उन्होंने दिवाली मनाउण तो मना किया जो गुरु घर ते वापरिया है वह सारा दर्द उहदे नाल सांझा करन लग पिया बेअंत सिंह ने आख्या तू दर्शन करके आया उन्हें आख्या नहीं मैं अजे तक दर्शन नहीं किए पर जिहड़े नौजवान हरिमंदर साहब के अटैक तो बाद दर्शन करके आए ने वह अखाड़े विच गल्लां करदे ने ते जदों उन्हां दीआं गल्लां सुणी दीआं है मन विच दर्द पैदा हुंदा है मन बेकाबू हो जांदा है इन्हें आख्या फिर कुछ करना चाहिए इन्हें आख्या फिर छुट्टी लईए तो चलीए चल के पहला सब कुछ देखिए अखां दे नाल इन्हें आख्या ठीक है सतवंत सिंह नूं पहला छुट्टी मिल गई तो बेअंत सिंह नूं बाद विच दो दिन छुट्टी मिली है सतवंत सिंह पहुंच गया इधरों बेअंत सिंह नाल वादा कर लिया छुट्टी बेअंत सिंह नूं भी मिल गई इन्हें आख्या भी मैं 21 अक्तूबर नूं तैनूं हरिमंदर साहब मिलांगा आख्या ठीक है इधरों सरदार बेअंत सिंह इहदी धर्मपत्नी बिमल कौर खालसा दूसरे बन्ने सरदार केर सिंह दी धर्मपत्नी जसवीर कौर चारे जणिआं ने बच्चिआं समेत तैयारी की चले गए हरिमंदर साहब सरदार सतवंत सिंह अपने परिवार को मिल रहा सी अचानक ये ख्याल चो गल निकली रात के 10 बजे का वक्त इहनूं चेता आया
ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚਾ ਜਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚਣਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ। ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਮਾੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਵੇਰੇ ਚੱਲਾਂਗਾ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਘਰ ਚੋਂ ਉੱਠੇ ਤੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਆਵਾਜਾਈ ਦਾ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਅਜੇ ਖੜੇ ਸਨ, ਇੱਕ ਗਸ਼ਤੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜੀਪ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਆ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖੜੇ ਹੋ, ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸਵੋ। ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣਾ ਆਈਡੈਂਟੀ ਕਾਰਡ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਪਹੁੰਚਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਵੇਰੇ ਠੀਕ 6 ਵਜੇ ਮੈਂ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਗੱਡੀ ਪਕੜਨੀ ਹੈ, ਰੇਲ ਪਕੜ ਕੇ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚਣਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਹਾਲੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਟਰੱਕ ਬਾਰਡਰ ਵੱਲੋਂ ਆ ਗਿਆ, ਰੋਕਿਆ ਉਸ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮਚਾਰੀ ਨੇ, ਰੋਕੇ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਲੈ ਜਾ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਠੀਕ ਹੈ, ਬੈਠ ਗਏ। ਬੈਠ ਕੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਿਆ। ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲਾਪ ਹੋਇਆ, ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਕੀਤੇ, ਆ ਰੂਹ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਸਾਰਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਵੇਖ ਕੇ, ਥਾਂ ਥਾਂ ਗੋਲੇ ਵੱਜੇ ਵੇਖ ਕੇ, ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਵੇਖ ਕੇ, ਰੂਹ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਕਰਲਾ ਉੱਠੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਦੋਵੇਂ ਸੂਰਬੀਰ ਬਹਾਦਰ ਯੋਧੇ ਸਰਦਾਰ ਕੇਹਰ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਔਰ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਹੋ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਅਸਥਾਨ ਦੇ ਨਾਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਨਵੇਕੜੇ ਜਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮਤਾ ਪਕਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਲਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਚੰਦ ਸ਼ਬਦ
ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਤਾ ਪਕਾ ਲਿਆ, ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਬਦਲਾ ਚੁਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਆ ਗਏ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਤੇ, ਸਮਾਂ ਆਪਣੀ ਚਾਲ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ। ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਦੀਵਾਲੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਵੀ 25 ਅਕਤੂਬਰ ਦੀ ਉਸ ਸਾਲ ਦੀਵਾਲੀ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਰਾਤ ਜੇ ਮੌਕਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤੇ ਬਦਲਾ ਚੁਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਡਿਊਟੀ ਬਦਲ ਵਾਸਤੇ ਯਤਨ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਬਹਾਨਾ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਸਰਦਾਰ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਦੀ ਸਿਸਟਰ ਦੇ ਸਗਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਬਦਲ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਡਿਊਟੀ ਬਦਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਵੇਰੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿਓ, ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਡਿਊਟੀ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਮਾਂ ਲੰਘੇ। 24 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ 6 ਸੈਕਟਰ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਿੰਘ ਸਭਾ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਬਹਾਦਰ ਯੋਧਿਆਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਦਾਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ। ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਪਰਿਪੱਕਤਾ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। 25 ਦੀ ਰਾਤ ਬਤੀਤ ਹੋ ਗਈ, ਦਿਨ ਚੜਿਆ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ ਗਏ, ਜਾ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆਇਆ, ਅਤ ਸੂਰਾ ਜੇ ਕਉ ਕਹਾਵੈ, ਰਾਗੀ ਸਿੰਘ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦਾ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਕਲਾ ਬਿਨਾ ਕਹਿਤਾ ਵੈ। ਮਨ ਵਿੱਚ ਗਿਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੇ ਪਰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਉਹ ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮਨ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ। 31 ਅਕਤੂਬਰ ਦਾ ਦਿਨ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਪੱਕਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕ ਲਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਦਿਨ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ। ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਨਤਮਸ ਸਰਦਾਰ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਦਿੱਤਾ। ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਕਾਰਜ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਫਲਤਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇਗੀ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦਾ ਚੱਕਰ ਵੀ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ, ਆਵਾਗਾਉਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਤੋਂ ਵੀ ਮੁਕਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕਰਕੇ ਤਿਆਰੀ, ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਰਦਾਰ ਕੇਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਯੋਧੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਕੀਤਾ, ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ, ਵਰਦੀ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਖੜ ਗਏ ਨੇ। ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਖਰ ਤੇ ਹੈ, ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਬਦਲ ਲਈ। ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਗੜਬੜੀ ਹੈ, ਪਖਾਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਖੜੋ ਕੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਵੇਂ ਵੀਰ ਯੋਧੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਖੜੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਤੋਂ ਪੀਟਰ ਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਫਿਲਮ ਸਾਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮੰਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੇਖਾਂਗੀ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਹਿੰਦ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹਥਿਆ ਕੇ, ਬੰਨ ਦੀ ਦਾਅਵੇ ਦੂਰ ਦੇ, ਖੌਫ ਦਿਲੋਂ ਭੁਲਾ ਕੇ ਫਿਲਮ ਸਾਜ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਤੋਂ ਪੀਟਰ ਮੰਗਵਾ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਹੁਸਨਲ ਫਿਲਮਾ ਕੇ ਸੋਹਣਾ ਰੂਪ ਨਿਖਾਰਿਆ, ਸ਼ਾਵਰ ਤਲ ਨਹਾ ਕੇ ਫੁੱਲਾਂ ਸਜਾਈਆਂ ਬਾਵਰੀਆਂ, ਹੈ ਸੀਸ ਸਜਾ ਕੇ ਸਾੜੀ ਸੈਂਡਲ ਪੈਰਸੋਂ ਪਹਿਨੇ ਮੰਗਵਾ ਕੇ 16 ਸਾਲੀ ਜਾਪਦੀ, ਲਿਪ ਸੁਰਖੀ ਲਾ ਕੇ ਸੱਜ ਧੱਜ ਨਿਕਲੀ ਕੋਠੀਓਂ, ਸੰਗ ਸਾਥ ਮਿਲਾ ਕੇ ਦਿਲ ਕਾਲਾ ਸੀ ਕਾਲਾ ਸੀ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਦਿਲ, ਦਫ਼ਤਰ ਜਾ ਕੇ ਪਰ ਅੱਗੇ ਅਜ਼ਲ ਅੜੀਕਦੀ ਸੀ ਘਾਤ ਲਗਾ ਕੇ। ਇੱਧਰ ਸਿੰਘ ਸਚੇਤ ਸੀ, ਰਾਤ ਤਾਕ ਲਗਾਈ ਬਿਜਲੀ ਨਾਲੋਂ ਚੁਸਤ ਤੇਜ, ਦੋਏ ਵੀਰ ਸਿਪਾਹੀ ਬਲੀ ਪੁੱਤ ਖੰਕਾਲ ਦੇ, ਹੋਣੀ ਦੇ ਭਾਈ ਖੜਗਾ ਸਿਸਤਾ ਜੋੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਅੱਖ ਫਰਕਾਈ, 9:40 ਤੇ ਚੱਲ ਇੰਦਰਾ ਆਈ, ਬਸ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਸੂਰਿਆ ਇੱਕ ਪਲ ਦੇਰੀ ਲਾਈ, 9:40 ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਪਾ ਕੇ ਕੇਸਰੀ ਸਾੜੀ ਜਿਹੜੀ ਪੈਰਿਸ ਤੋਂ ਮੰਗਵਾਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਪੂਰੀ ਫੁੱਲ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ
ਨਾ ਧੋ ਕੇ ਸੱਜ ਸਜਾ ਕੇ ਇਹ ਆਪਣੇ ਮਹੱਲ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਹੈ। ਨੱਥੂ ਰਾਮਰੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਛਤਰੀ ਤਾੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਸਕੱਤਰ ਧਵਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬਾਡੀ ਗਾਰਡ ਇਹਦੇ ਅੰਗ ਰਕਸ਼ਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸਲਾ ਲੈ ਕੇ। ਅੱਜ ਇਹਨੇ ਬੁਲਟ ਪਰੂਫ ਜੈਕਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਹਿਨੀ, ਬਿਨਾਂ ਬੁਲਟ ਪਰੂਫ ਜੈਕਟ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੁਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਆਈ ਬਿਲਕੁਲ ਸੂਰਬੀਰ ਬਹਾਦਰ ਯੋਧਿਆਂ ਦੇ ਲਾਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਭਰ ਕੇ ਤੱਕਿਆ, ਨਜ਼ਰ ਭਰ ਕੇ ਤੱਕ ਕੇ ਨਾ ਸਲੂਟ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ। ਇਹ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਹ 37 ਚੈਂਬਰ ਰਿਵਾਲਵਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਸਰਵਿਸ ਰਿਵਾਲਵਰ ਸੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗਿਆ, ਕੱਢਿਆ ਨੇ ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਸੂਰਬੀਰ ਬਹਾਦਰ ਯੋਧਿਆਂ ਨੇ ਖੂਨ ਦਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਸਭ
सुट्टी तक